कीवा कफ सिरप गुणकारी जड़ी बूटियों से बनाया गया एक हर्बल सिरप। कीवा कफ सिरप एक सुरक्षित नॉन अल्कोहलिक और नॉन सेडेटिव सिरप है जो श्वसन तंत्र और मांसपेशियों के सामान्य कार्य में सहायता करता है। कीवा कफ सिरप गीली और सूखी खांसी दोनों में फायदेमंद है। इसका म्यूकोलाइटिक गुण बलगम की चिपचिपाहट को कम करता है और बहाव को बढ़ाता है। एंटी एलर्जी, रोगाणुरोधी और प्रतिरक्षा संशोधित के गुणों से यह खांसी से राहत प्रदान करता है। कीवा कफ सिरप श्वास नाली को साफ रखने में मदद करता है। इसमें मौजूद हैं अडातुरा वसिका, ओसिम संक्टम, पाइपर लौंग, जिंगीबेर ऑफिसिनाले, सोलेनम जंथोकार्पम, हेडिकायम स्पिकाटम, मेंथा, पाइपेरेटिम और शहद। लाभ: खांसी को नियंत्रित करता है, गले की खराश से राहत देता है, सांस लेने की कठिनाई को दूर करता है, छाती में तनाव को दूर करता है। सेवन का तरीका: इसके 1 से 2 चम्मच दिन में 3 बार लें। बच्चे आधा चम्मच दिन में 3 बार लें। धन्यवाद।